चल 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 भाई रुक जा। तो भाई रात हो रही है भाई, और यार मैं और मेरा दोस्त है गली का यार। हाँ तो यार हम आए ना, ये हमारे चिप्स देखो, मैंने आपको चूड़े का बता लिया था। ये देखो 4 हैं यार, 1 2 3 4, तो ये 4 है और आपको एक गुडनेस दे दी हो। मतलब यार ये वीडियो मतलब कैमरा पकड़, मैं आ रहा हूँ ना पूरा, बस यार हेयर स्टाइल थोड़ी खराब हो गई। और इसके अंदर जो चीज़ है ना यार, आप भी देखकर मतलब खुश होने वाले हो और मैं भी। और इसके अंदर ही है ना, हाँ वो रही यार वो चीज़, देख सकते हो दिख रहा है। हाँ तो यार चेक करो, तो ज़ूम हटाओ। हाँ तो भी यार मैं इसको निकालने वाला हूँ। आजा मेरे दोस्त आजा। बस तो यार ये बच्चा कबूतर का मैंने फिर से ले लिया है, तो मैं आपको इसके पर बताने वाला हूँ। मैंने टेप, यार ये देखो कैसे कर रहा है। हाँ तो यार मैंने इसको टेप लगा के रखी है इसके पर को। कल यार मैं खोल दूंगा और थोड़ा उड़ा के मतलब उसको हैंड टाइम करने की कोशिश करूँगा। उसको थोड़ा खोलूँगा, फिर उसको वहाँ से यार दिखाओ, यहाँ से ना उड़ा होगा मैं उसको, मेरा हाथ दिख सकता है, यहाँ से उड़ा होगा मैं, और थोड़ा इधर दिखाओ। हाँ तो थोड़ा उसको हैंड टाइम करूँगा। तो ये रहे इसके पर मस्त से, और ये इसका मुंह, ये देख सकते हो। तो यार ये रहा हमारा, ये मैंने आपको बताया नहीं ज़्यादा कि बिग गिफ्ट ऐसे लगा ही रहता था, मैंने ज़्यादा बताया ना। मैं लेके आ गया ये कबूतर का बच्चा, तो ये हमारे कबूतर का बच्चा प्यारा यार थोड़ा। और ये हमारे चिक्स है यहाँ पर, और तो मैं इसको आपको सुबह ही दिखाऊंगा। तो ऐसे एक ब्लॉग बनाया था मैंने, मेरे से सब्र नहीं हो रहा था यार कि मैं बनाऊं, तो मेरे को इसका इलाज भी करना है यार, क्योंकि है ना इसके मुंह पर ऐसे दाने दाने आ गए, ये चेक कर सकते हो। तो इसके पास मेरे पास देसी नुस्खा है, तो इसको हम इसकी सुबह टेप खोल देंगे। ये जो टेप लगी है ना यार, ये देखो ये टेप लगी है ना, इसको खोल देंगे और फिर हम मतलब थोड़ा उड़ाएंगे उसको, दाना पानी मतलब पानी खिलाएंगे। तो हमारे पहले जो सुल्तान था ना, तो इसका भी नाम हमने सुल्तान ही रखा है। ये देख सकते हो सुल्तान की तरह ही दिखता है पर थोड़ा बड़ा है। तो इसको हैंडम करेंगे, थोड़ा ऐसे उड़ाएंगे, वरना ऐसे उड़ाएंगे, पर अभी नहीं उड़ाएंगे क्योंकि अंधेरा बहुत है। तो इसको रख देते और आपसे बात करते। मैंने इसमें रखा है यार, और ये झपट्टा भी मारता, चला जा यार, बंद कर देता हूँ यार मैं इसको, अंदर जा। तो इसको भी मैं सुल्तान के नाम से ही बुलाऊंगा, सुल्तान ही बुलाऊँ या क्या बुलाऊँ, सुल्तान ही मस्त है यार। और भी कुछ नाम थे जैसे कि बादशाह, टाइगर, और बहुत सारे नाम थे, पर मैंने सुल्तान चुना फिर से। तो ये नाम ठीक है यार हमारा, मतलब वो पहले जो कबूतर था उसको भी नहीं भूल सकते हम। और ये भी हमारे पास है, तो अभी आ चुका है। हमारे पास कबूतर भी है, मैं आपको बताने वाला था कि हमारे पास कबूतर भी रहेंगे, मतलब मैं लाऊंगा, तो मैंने ला लिया है, और भी लाऊंगा यार। तो देखते लाना बनता है या नहीं। और ये हमारे चिक्स है, और ये हमारे कबूतर है। अभी मैं रात के टाइम पे ही लाया था यार कबूतर, इस झोले में लाया था मैं। ये देखो यार ज़्यादा झोला था, इसमें लाया था मैं इधर अंदर डाल के। तो इसके इंजेक्शन बस मेरे पास इधर है। तो यार मैंने आपको कबूतर दिखाने के लिए ये वीडियो बनाया था, और काफ़ी रात भी हो रही है। और ये मेरा कैमरामैन मेरा दोस्त, तो ये भी है मेरे साथ, और मैं भी वीडियो बना रहा हूँ। और हमारी चिक्स यहाँ पर है, इधर बिल्ली का कुछ डर नहीं होता, तो यहाँ पर बिल्ली नहीं आ सकती, तो मैंने इसको इधर ऐसे खुला ही रखा है, वरना मैं पर्दा डाल देता हूँ। तो ये है पर कबूतर है यार हमारा, यहाँ से कवर है, बिल्ली कुछ ही हमला नहीं कर सकती, यहाँ से मस्त कवर है। और ये दाना है यार भरकर, आपको बताता हूँ, ये देखो ये दाना है भरकर, मैंने इधर रख दिया है कि हमारे पास कबूतर आएगा, और आ भी गया, तो आपने देख ही लिया होगा। तो मैं ब्लॉग एंड कर देता हूँ, तो मिलते कल, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय।